छींकने पर क्यों लेते हैं भगवान का नाम या क्यों कहते हैं ब्लेस यू? क्या है इसका रहस्य? जब हम छींकते हैं तो 1 मिली सेकेंड के लिए हमारी धड़कन रुक जाती है, परंतु क्या आपको पता है दोस्तों, जब हम छींकते हैं तो उसकी रफ्तार इतनी तेज होती है जिससे कि हमारी आइस बॉल्स बाहर निकल सकती है, जिसकी वजह से कहा जाता है कि हमारी आंखें छींकते वक्त बंद हो जाती है, जो कि एक स्वतः प्रक्रिया है। दिल की धड़कन जो 1 मिली सेकेंड के लिए रुकती है, इसकी वजह से हम केयरफुल, बी केयरफुल, ओ माय गॉड, हे राम या हे भगवान का नाम लेते हैं। छींकते वक्त हमारे मुंह से लाखों की संख्या में कीटाणु भी बाहर निकलते हैं, इसलिए जब भी आप छींके या जब भी खांसे तो मुंह पर रुमाल जरूर रखें।